तो हेलो गाइज, आपका स्वागत है प्रजापति ब्लॉग में। आज सुबह मैं उठता हूँ, फिर मैं नहा के आता हूँ। नहा के आने के बाद मैं ब्रेड गर्म करता हूँ अपने नाश्ते के लिए, और फिर मैं अपना नाश्ता करता हूँ दूध और ब्रेड के साथ। फिर हमारा फ्रीज खराब हो जाता है तो हम फ्रीज सही करने वाले भैया को बुलाते हैं, तो वो हमारा फ्रीज सही करते हैं। और फिर मैं उड़द चावल खाता हूँ, मतलब वो अलग ही लेवल का बनता था। बहुत ही प्यारा मौसम हो जाता है। जीने के है 4 दिन। और फिर मैं खाता हूँ पिज्जा, और फिर मैं दुकान जाता हूँ, दुकान से लाता हूँ दूध और दही। बाय बाय गाइस, आज के ब्लॉग में ही खत्म।